नमस्ते दोस्तों, एमआर कार हीरो में आपका स्वागत है। आज हम एक ताकतवर रोड रोलर को शुरू से बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले हम उसके सभी पार्ट्स को एक-एक करके जोड़ते हैं। मजबूत बॉडी लगाते हैं, बड़ा फ्रंट रोलर फिट करते हैं, पीछे के पहिए लगाते हैं और ड्राइवर की सीट भी तैयार कर देते हैं। वाह! हमारा रोड रोलर अब पूरी तरह तैयार है। अब इसे सड़क पर चलाकर देखते हैं। देखिए, ये कितनी आसानी से आगे बढ़ रहा है। अरे! आगे सड़क निर्माण का काम चल रहा है। अब हमारा रोड रोलर नई सड़क को मजबूत और समतल बनाने में मदद करेगा। रोड रोलर धीरे-धीरे पूरी सड़क पर चलता है एंड ताज़ी सड़क को अच्छी तरह दबाकर चिकना और मजबूत बना देता है। अब सड़क पूरी तरह तैयार है और सभी गाड़ियाँ आराम से चल सकती है। अगर आपको ये मज़ेदार वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, एमआर कार हीरो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे एक नई मज़ेदार कंस्ट्रक्शन व्हीकल वीडियो के साथ। धन्यवाद, फिर मिलते हैं।